गुड इवनिंग सभी को। यहाँ पे हमने विकसित भारत बुल्डाथन के अंडर एक आइडिया दिया है प्रोटेक्शन फ्रॉम फ्लड वाटर, कि हम प्रोटेक्शन कैसे कर सकते हैं फ्लड वाटर से अपना। जैसे कि हम आजकल देख ही रहे हैं कि हिली एरियाज़ में बरसात के टाइम पे कितना ज़्यादा पानी जो है मतलब आ जाता है नदी नालों से, और कितनी सारी डिस्ट्रक्शन उससे होती है। तो इसको हम पूरी तरह से तो नहीं रोक सकते हैं, और उसके बचाव के लिए हम जो थोड़ा बहुत अपने लेवल पे गए, हमने एक छोटा सा आइडिया दिया है। तो उसमें हमने क्या किया है, एक 3 मेश सिस्टम बनाया है, जिसमें हम जैसे मतलब जालियाँ बनाएंगे 3 टाइप की, 3 जालियाँ उसमें हम बनाएंगे। जैसे फर्स्ट हमारी यहाँ पे आएगी, जो बहुत स्ट्रॉन्ग पोल से यहाँ पे अटैच्ड होगी। और ये जो हमारी मेश है, ये भी हमने एक मटेरियल सजेस्ट किया है जो ग्राफीन से बनी होगी। फिर एक हमारी सेकंड मेश आएगी, सेम वो भी स्ट्रॉन्ग, वेरी स्ट्रॉन्ग मटेरियल से बनी होगी, ग्राफीन से, और वो भी स्ट्रॉन्ग पोल से यहाँ अटैच होगी। एक लास्ट थर्ड मैश इस ढंग से जो 3 मैश सिस्टम है वो हम बनाएंगे। जैसे ही फ्लड का पानी यहाँ आता है तो हम देखते हैं फ्लड के पानी में मैक्सिमम क्या है, बड़े बड़े स्टोन्स होते हैं, प्लांट डेब्रिज होती हैं, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट मैश है वो हमारा इम्पैक्ट उसका जो है वो बियर करेगा। फिर अगर ये टूट भी जाता है, ऑब्वियसली ये टूट जाएगा इतना सारे प्रेशर से, तो सेकंड मैश है थोड़ा वो इम्पैक्ट सहेगा, और उसमें जो छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े तो नहीं, छोटे स्टोन शायद यहाँ आके रुक जाएं, और प्लांट डेब्रिस भी यहाँ रुक जाएं। अगर ये भी टूट जाता है तो जो हमारा थर्ड मैश है वो कुछ हद तक जो छोटे छोटे स्टोन्स और प्लांट डेब्रिस हैं उनको रोक देगा। फिर अगर बाई चांस ये भी टूटता है तो फिर भी इतना सब कुछ होने के बाद जो प्रेशर था, उसकी पानी की जो स्पीड थी वो थोड़ी सी तो कम हो जाएगी यहाँ पे, और जो यहाँ से पानी निकलेगा, और इन जो मैश हैं इनमें छोटे छोटे स्टोन्स तो फंस ही जाएंगे। तो जो लेफ़्ट आउट पानी होगा हमारा सारा, उसमें मैक्सिमम मड होगी और पानी होगा। उसमें स्टोन्स जो हैं छोटे और थोड़े बड़े भी, वो कम मात्रा में होंगे। तो उससे क्या होगा, जो डिस्ट्रक्शन है वो कम होगी। जो बाकी डिस्ट्रक्शन, जैसे हम देखते हैं कि ज़्यादातर हाउसेस वगैरह, जो इंसान वगैरह मर जाते हैं क्योंकि पत्थर से चोट लग जाती है, कोई भी रीज़न है, तो हम इससे यही मतलब बताना चाह रहे हैं कि जो लेफ़्ट आउट वाटर है शायद उससे डिस्ट्रक्शन कम हो, और इस प्रॉब्लम का सलूशन जो है हम थोड़ा बहुत इससे निकाल पाएँ। थैंक यू।